नमस्कार सर, सर हियर, सर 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 या या वेलकम सर. मी मुद्दामहून मराठीत बोलेन. सिनेमात तुम्ही पोलीसचा भूमिका करत आहे, तर नेमकं मुंबई पोलीस आणि महाराष्ट्र पोलिसांना काय सांगू इच्छिता? ते मला मराठी मी बोलतो. मी मराठी काय आहे त्या बेळगामची मराठी. चालेल सर, चालेल चालेल सर. घरांना ते काय ते बेळगामची मराठी बोला ना. मग घरानं बोला, बँगलोरला घरानं बोला, आमच्या मराठी बोलतो मी. ते मला मराठी पिक्चरला एक काम करा एक बार म्हणजे एक चान्स एक आला. बट मला एक इष्ट आहे मराठी पिक्चरला काम करायचं आहे. बघू ता काय करायचं. हॅलो सर. सर मी 83 मी शूट करलं मुंबईला. बट हे पिक्चर काय काय तर 90 days काम करलो हे पिक्चर. सो कम्प्लीट 90 days कम्प्लिटली फुल पिक्चर हे मुंबईचे लोक मला बहुत प्यार. ओके, आय लव मुंबई माणूस. लाईक थँक्यू. नमस्कार. इट इज सो गुड टू सी यू हियर सर. बहुत अच्छा लगा ट्रेलर देखे. कॉन्ग्रेचुलेशंस. माय क्वेश्चन टू यू सर, इट्स बीन मोर देन डेकेड दैट वी हैवंट सीन यू इन अ कॉप, यू नो, कॉप रोल. मतलब वी हैव सीन, यू नो, फूल बने अंगारे, जॉन जानी जनार्दन, गिरफ्तार, एंड पंडियम इज योर लास्ट रीजनल फिल्म इन द कॉप जॉनर. सो व्हाट वाज द रीजन बिहाइंड दिस? मतलब व्हाई नो वन केम विद दैट कॉप थिंग विद यू? एंड द वे कॉप हैज बीन, यू नो, रिप्रेजेंटेड इन द फिल्म्स हैव बीन चेंज, हैव गॉन थ्रू अ चेंज. सो व्हाट डू यू वांट टू से अबाउट दिस सर? No, actually, when I don't like act as a cop, to be frank with you, because duty, all serious, I love to do, yeah, no, it is completely entertaining, easy go, lucky type character. Because cop usually is very serious, going behind some criminal. So I used to avoid, actually, but Murugan Das, no, he came with a very good subject, and you see, in Mudrumugam, this is John Johnny Janardhan, actually, that made in Hindi also later. Called Alex Pandian character in South, actually, that the character become very, very famous as a police, as a cop. After that, in this picture, as Aditya Arunachalam, the Mugadas, he created a character. It is not like, ordinary or routine cop character. It is entirely a different thing. So I have, extracted... I don't know, a different work for me, so you can see the picture, you know that. Rajni sir, aapke right. Rajni sir, aapke right mein, here. Haan. Rajni sir, aap 20 saal baad, 25 saalon ke baad waapsi kar rahe hain cop character. Haan. To us time ke cop ke jo hote the characters, aur ye wala jo cop ka character hai, kya change aur matlab kya interesting aapko laga hai? इंटरेस्टिंग में बताया ना, वो कैरेक्टर कॉप का कैरेक्टर ही डिफरेंट है. सो जो डायरेक्टर का वो इमेजिनेशन है, विजुलाइजेशन है, ये डिफरेंटली मुझे डिफरेंट दिखाना है कैरेक्टर. मैं इसमें लास्ट में पर्टिकुलरली वो आई एम ए बैड कॉप. सो दैट इज होल कम्प्लीटली वो कैरेक्टर ही वैसा है. सो वेरी टिपिकल कैरेक्टराइजेशन. वो देखिए आप, आप पिक्चर रिलीज होने के बाद मालूम पड़ेगा, आपको पिक्चर देखने के बाद मालूम पड़ेगा इसमें क्या वो डिफरेंट. रजनी सर ஒரு क्वेश्चन தமிழ்ல சொல்லுங்க. சாரி गाइस, इट्स इन தமிழ், ப்ளீஸ் பேர் வித் மீ சார். ஆஃப்டர் ஆல் திஸ் இயர்ஸ் இன் திஸ் ரோல் ஆஃப் ஆதித்யா அருணாச்சலம், இந்த ரோலில் உங்களுக்கு பாண்டியன் படம், அலெக்ஸ் பாண்டியன், இந்த எல்லா கேரக்டர்ஸும் சேர்த்து எந்த கேரக்டர் இதில் ஜாஸ்தி பிடிச்சிது? என்ன மிக்சர் இருந்தது ஆதித்யா அருணாச்சலம் கேரக்டரில்? இதில் வந்து ஒரு சோகம் இருக்குது, ஒரு பெரிய ஒரு சோகம் படத்தில் வந்து கம்ப்ளீட்லி வந்துட்டு ஒரு சோகம், அது வந்து ரிவீல் பண்ண முடியாது. ஸோ அதோட வந்துட்டு கம்ப்ளீட்லி அலெக்ஸ் பாண்டியன் கேரக்டர் வந்து உங்களுக்கு தெரியும் ரொம்ப ஃபேமஸ் ஆகிடுச்சு அது அலெக்ஸ் பாண்டியன். அதுக்கப்புறம் அதை விட அட்லீஸ்ட் அதுக்கு ஈக்குவலாக வந்து செய்யணும் அப்படின்னு சொல்லிட்டு முருகதாஸ் கூட ரொம்ப யோசனை பண்ணார். ஏன்னா அது கம்பேர் பண்ணி அப்படி இல்லை, அந்த அளவுக்கு இல்லை அப்படின்னு சொல்லிட்டு எங்கள் ஆடியன்ஸ் டிசப்பாயிண்ட் ஆடுவாங்களோ அப்படின்னு சொல்லிட்டு அப்படி வந்து ரொம்ப கேர்ஃபுல்லாக வந்து இந்த கேரக்டர் வந்து அவங்க செதுக்கியிருக்காங்க.
ஸோ அதனால தான் சொல்கிறேன் இது ரொம்ப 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 வித்தியாசமாக இருக்கும். அண்டு இதில் வந்துட்டு கொஞ்சம் வந்து நான் கொஞ்சம் கஷ்டப்பட்டேன். இதை வந்து அந்த கேரக்டர் எப்படி கொண்டு போகிறது, ஐ மீன் அந்த சீரியஸ் அவ்வளோ வந்து ஒரு பாரத்தை எமோஷ்னல் பாரத்தை மைண்டில் வச்சுக்கிட்டு உள்ள இதயத்துக்குள்ளே வச்சுக்கிட்டு சில சீன்ஸ் எல்லாம் வந்துட்டு கொஞ்சம் அதை செய்யறது கொஞ்சம் கஷ்டமாக இருந்தது. பட் முருகதாஸ் சார் வந்து அது வந்து ரொம்ப நல்லா ஹேண்டில் பண்ணியிருக்காங்க. ரஜினி சார் आपके सामने, रजनी सर आपके सामने, लेफ्ट सर, सर वेलकम टू आमची मुंबई. नमस्कार सर. नमस्कार. अनुगाना देसाई, गुजरात मित्र डेली से. सर मेरा सवाल है कि आपने एक्शन किया, रोमांस किया, अब कौन सा ऐसा जॉनर बाकी है जिसको आप एक्सप्लोर करना चाहते हो? एक्चुअली सब एक्सप्लोर कर दिया. 160 फिल्म हो गया, एक्चुअली हो गया 45 ईयर्स हो गया. सब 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 कैरेक्टर कर दिया. पर सर कोई भी एक और आपके बकेट लिस्ट में कोई ऐसी एक जॉनर है जिसको आप एक्सप्लोर करना चाहते हो? अभी तक हमारे जहन में नहीं है ऐसा कोई जॉनर. एक ट्रांसजेंडर. ओ माय गॉड. मेरा सवाल सुनील सर से है. सुनील सर, हमने धर्म पाजी की एक्शन देखी, सनी पाजी की एक्शन देखी, आपकी एक्शन देखी, तो रजनी सर के एक्शन में आपने क्या कुछ खास पाया? आई थिंक वो कुछ भी करते हैं तो एक्शन लगता है, क्योंकि उतनी मूवमेंट है. देखिए रजनी सर को जब मैं देखता था, जब सेट पे आते थे, हाँ सर, तो आपको लगेगा कि कोई सेंट आ रहा है, यू नो, जेन स्पेस. और जैसे ही वो कपड़े पहनते हैं, जैसे ही मेकअप करते हैं, सडनली देयर इज द सुपरस्टार दैट अराइजेस. तो मैंने पहली बार जिंदगी में एक इंसान का ऐसा रूप देखा है विच वॉज, यू नो, जेन स्पेस, अ सेंट एंड एन एस एक्टर. तो बहुत ही खूबसूरती से आई थिंक वो दोनों अपनी ज़िंदगी जीते, जो आई थिंक सीखने लायक है और घर लेके जाने के लायक है. आई थिंक द ओनली रोल दैट रजनी सर कैन प्ले इन द फ्यूचर अकॉर्डिंग टू मी इज हिज ओन बायोपिक वेयर ही कैन प्ले अ चाइल्ड टू द टाइम ही इज टुडे. सर आप दोनों बहुत रिजर्व इंसान है, तो सेट पे जब सीन के लिए बात करनी होती थी तो बात करते थे कि आप दोनों रिजर्व ही रहते थे? नहीं बिल्कुल, मैं रजनी सर के साथ ही बैठा रहता था. आई थिंक आई टुक सो मेनी लेसन्स फ्रॉम हिम. तो ये गलत बात है कि हम रिजर्व रहते थे. आई थिंक वी यूज्ड टू बी टॉकिंग ऑल द टाइम, यू नो. और मैं वैसे भी नर्वस रहता था उनके साथ, तो मैं कहीं ना कहीं अपने आप को रिलैक्स करता था उनके साथ बैठ के बात करते. रजनी सर, टुवर्ड्स योर राइट, हियर राइट. रजनी सर, आप जब स्क्रीन पे आते हैं तो एक स्टाइल हमेशा आती है, तो इस बार भी हमें आपकी स्टाइल देखने को मिल रही है, तो ये इनपुट्स आपके कितने रहते हैं इसमें? मेरा इनपुट भी रहते हैं इसमें, बट डायरेक्टर का तो बहुत ज़्यादा रहता है. डायरेक्टर का ज़्यादा रहता है. मुझे मालूम नहीं एक्चुअली क्या स्टाइल क्या है, मुझे मालूम नहीं. मैं जैसे लाइफ में जो हर दिन जैसे रहता हूँ वैसे में रहता हूँ. मैं फास्ट, मेरा एटीट्यूड क्या है, थोड़ा फास्ट चलता हूँ, फास्ट बात करता हूँ. सो वो थोड़ा अलग है, वो डिफरेंट है. दैट्स व्हाई आई थिंक इट इज़ अदरवाइज आई एम नॉट पर्टिकुलरली ये स्टाइल ऐसे करना वैसे मत नहीं सोचता मैं.